नमस्ते दोस्तों, वेलकम टू अवर चैनल मीनाक्षी की रसोई। तो आज हम बनाने वाले हैं एक नए टाइप की चटनी। इसे हम नाम देंगे फ्रूट चटनी। आपको जो नाम देना है आप दे सकते हो। इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप चेक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर कैरेट लिया है मैंने, उसे मैंने कीस लिया था। एप्पल, बीटरूट और आंवला, इन्हें मैंने कट कर लिया था। सबसे पहले एक पैन में हम 2 टेबलस्पून के करीब घी ऐड करेंगे। घी के गर्म होते ही हम उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर देंगे। पहले हम इसमें फ्रूट्स वगैरह ऐड करेंगे कटे हुए, उसके बाद हम इसमें कसी हुई कैरेट ऐड करेंगे। इन्हें हम धीमी आंच में 2 मिनट के लिए पकने देंगे। पकने के बाद हम इसे साइड में निकाल कर रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने लिया है एक पैन। चटनी के लिए हम एक सीक्रेट मसाला बनाएंगे जो चटनी को एक नया फ्लेवर देगा। तो उसके लिए 1 टेबलस्पून जीरा लिया है, 1 टेबलस्पून सौंफ ली है, 1 टेबलस्पून धनिया के बीज लिए हैं और आधा टेबलस्पून मेथी लिए हैं। इन्हीं सब चीजों को हम रोस्ट कर लेंगे। इंग्रेडिएंट्स के रोस्ट होते ही उन्हें हम पीस लेंगे। इसका फाइन पाउडर ना तैयार करके इसका दरदरा पाउडर हम तैयार करेंगे। पाउडर यहाँ पर तैयार हो चुका है। अब हमने जो साइड में फ्रूट्स वगैरह रखे थे उन्हें हम पीस लेंगे। दूसरी तरफ पैन में मैंने 2 टेबलस्पून के करीब घी लिया है। इसमें हम चॉप ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स को थोड़ी देर तक रोस्ट करेंगे। इसके बाद 1 टेबलस्पून टर्मरिक पाउडर, 1 टेबलस्पून चिली पाउडर भी इसमें हम ऐड कर देंगे। इसके बाद तैयार किया हुआ पेस्ट भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये चटनी ठंडियों में बहुत फायदेमंद है। आप इसे पूरी, पराठा या ब्रेड किसी भी चीज के साथ एंजॉय कर सकते हो। चटनी यहाँ पर हल्की सी पक गई है। अब इसमें मैं ऐड करूंगी खजूर का पाउडर, 1 कप गुड़, 1 कप चीनी, खजूर का पाउडर 4 टेबलस्पून ऐड किया था। इसे ढक देंगे गुड़ और चीनी थोड़ा सा मेल्ट हो जाने तक। और गुड़ और चीनी के हल्का सा मेल्ट होते ही हम इसे चला लेंगे। आप चटनी की कंसिस्टेंसी देख सकते हो, कितनी बढ़िया कंसिस्टेंसी है इस चटनी की। ऐसी ही कंसिस्टेंसी हमें इस चटनी की चाहिए। और अब यहाँ पर 1 टेबलस्पून सॉल्ट का पाउडर ऐड किया है। सॉल्ट का पाउडर इसे एक नया फ्लेवर देगा। 1 टेबलस्पून काला नमक ऐड किया है, 1 टेबलस्पून सादा नमक ऐड किया है। नमक से चटनी बहुत ही चटपटी बनेगी और इसमें शुगर और गुड़ का टेस्ट बैलेंस रहेगा। यहाँ पर 1 पिंच हींग ली है और 1 चम्मच के करीब खसखस ली है। इन इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। इस चटनी को ध्यान रखिए धीमी आंच में बनाएं और थोड़ी थोड़ी देर में चलाते जाएं, वरना चटनी नीचे चिपक सकती है और इसका टेस्ट खराब हो सकता है। यहाँ पर मैंने 1 नींबू ऐड किया है। नींबू इस चटनी को प्रिजर्व होने में हेल्प करेगा। और सबसे एंडिंग में हमने तैयार किया हुआ मसाला ऐड कर दिया है और ये चटनी रेडी है। इसे एंजॉय कर सकते हैं ठंडी के मौसम में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद।